हाँ, अभी क्या हुआ? या तो तुम लोग अपने अपने घर से रोज एक एक जन खाना लाएगा रोज क्या? हाँ तो रोज और क्या? घर नहीं है मेरा यार। कोई बात नहीं, बैठ करके मैं शूटिंग करा था। और यहाँ अगर तुम लोग जीते तो शॉपिंग शॉपिंग जो जो सिटी पे जा रहे हैं हम शॉपिंग रेडी? चलो आ गया। मैं तो यहाँ ही मरा हूँ, तू तो कहाँ से? यहाँ मरी है, घर गई है वहाँ तक। ओवर कॉन्फिडेंस। अच्छा सुनो, जहाँ भी जाते हो वहीं चले आते हो। टेबल टूटेगा। अब फैसला होगा। ठीक है, शॉपिंग डन, शॉपिंग डायमंड्स पर्ल्स डायमंड और क्या? कॉस्मेटिक्स और 2-4 गाड़ियाँ चल रही हैं। अभी हम इंदौर जा रहे हैं। हम इंदौर जा रहे हैं। पहले तो वहाँ तुम्हें मिठाई की दुकान पे लेके जाऊंगा। नो मिठाई।